दोस्तों कैसे हैं। स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ टिप्स में। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको 15 साल से ज़्यादा की आयु के बुखार सर्दी खांसी जैसे बीमारियों के उपचार के बारे में बता रहा हूं। जैसे दोस्तों अगर आपके घर में किसी को भी बुखार है तो आप सबसे पहले ये थर्मामीटर लेके चेक कर लें कि आपका कितना डिग्री बुखार है। अगर 100 डिग्री से ज़्यादा बुखार है तो सबसे पहले आप ठंडे पानी से पैर हाथ धोकर आप उसके बुखार को कम करा लें। अगर उससे भी नहीं होता है तो ठंडे पानी में सूती कपड़ा भिगोकर आप उसके कपार पे पट्टी दें और ऐसे देने से आप देखिएगा 10 मिनट के अंदर में आपको बुखार कम हो जाएंगे। बुखार जैसे ही कम हो जाए तो आप उसे, अगर सर्द ज़्यादा दर्द कर रहा है बुखार है तो आप क्या कीजिएगा, ये सेरीडोन टेबलेट जो है इसके साथ आप ऐसी लो टेबलेट मिला के खा लीजिए, आपको तुरंत आराम हो जाएंगे सर दर्द और बुखार से। अगर आपको सर्दी खांसी भी है साथ में तो आप क्या कीजिएगा, लेमोलेट टेबलेट जो है उसके 1 घंटा 2 घंटा बाद ऐसी लोग के साथ ले सकते हैं और सुबह शाम ये लेने से आपका सर्दी खांसी बुखार जैसे बीमारियों से आराम मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका बुखार छूट जाए और खांसी रह जाए सर्दी रह जाए तो आप जो है क्या कहते हैं, बिना ड्रिल सिरप आता है, ठीक है दोस्तों, उसे आप सुबह शाम लेने से 10 ml सुबह 10 ml शाम लेने से आपका सर्दी खांसी दूर हो जाएगा। और आप ये चेरी कप LS 50 ml का है, आप इसे 100 ml का भी ले सकते हैं सुबह शाम 10 ml करके। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आपको अगर सर दर्द छूट जाए बुखार छूट जाए तो आप दवाई को बंद कर दीजिएगा। बुखार का दवाई ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। अगर बुखार छूट जाए तो आप 3 दिन के बाद दवाई बंद कर दीजिएगा और बाकी एंटीबायोटिक खा सकते हैं और सर्दी खांसी का खा सकते हैं। दोस्तों अभी तक मेरा आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल का बटन दबा दीजिए ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिल सके और अपने घर में आपसे आसानी से उपचार कर सके। दोस्तों आप उपचार के साथ साथ आपको 2-3 बातें सावधानी पूर्वक ध्यान में रखना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बुखार सर्दी खांसी जैसे बीमारी है तो आपको परहेज करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप डेली स्नान नहीं कर सकते हैं और कोई भी फ्रिज का सामान नहीं खा सकते हैं और केला दही ये सब आपको 10 दिन 20 दिन के लिए रोकना होगा। जैसे छूट जाए फिर आप खा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।